हेलो नमस्कार साथी, कैसे हैं आप सभी दोस्त। मेरा नाम तेजपाल। दोस्तों, आज हम करने जा रहे हैं अपना इंग्लिश और हिंदी का टाइपिंग टेस्ट। देखते हैं आज हमारी स्पीड कितनी आती है। तो चलिए चेक करते हैं। तो दोस्तों, मैंने अपना इंग्लिश का टाइपिंग टेस्ट कंप्लीट कर लिया है। तो देख लीजिए मेरी स्पीड कितनी आई है आज। ये देखिए दोस्तों, आज हमारी स्पीड आई है इंग्लिश में, मेरी नेट स्पीड आई है 36 वर्ड पर मिनट। ठीक है। और जी टाइम देखिए आ 5 मिनट का टाइम। और जी मेरा टोटल वर्ड टाइप हुए मेरे 142। करेक्ट वर्ड इसमें 140 है। और जी इनकरेक्ट वर्ड है इसमें 2। और जी हमारी एक्यूरेसी है इसमें, एक्यूरेसी आई इसमें 98.59%। तो दोस्तों, ये है मेरी इंग्लिश की स्पीड हो, इंग्लिश की टाइपिंग टेस्ट था ये। अब देखते हैं हम अपना हिंदी का टाइपिंग टेस्ट। तो चलिए दोस्तों, वो भी शुरू करते हैं हम अपना। तो दोस्तों, मैंने हिंदी की अपनी टाइपिंग कंप्लीट कर ली है। तो देखिए कितनी आई है स्पीड आज की। तो दोस्तों, हमारी स्पीड आई है इसमें आज 28 वर्ड पर मिनट। ये हिंदी की स्पीड है। हालांकि ये देखो 25 स्पीड पर हमारा कम क्वालिफाई हो जाता है। और हमारी स्पीड आई 28, तो हमारी क्वालिफाई हो चुकी है। वैसे हालांकि ये स्पीड कम है, और मैं प्रयास करूँगा कि डेली मैं इसको इंक्रीज़ कर पाऊँ अपनी स्पीड को। देखिए आज हमारे इसमें एक्यूरेसी आई है 97.76%। ठीक है। हमारी फुल मिस्टेक हुई है इसमें 3। और जी टोटल मिस्टेक हुई है 3। तो दोस्तों, ये थी हमारी हिंदी की स्पीड। तो दोस्तों, डेली ही ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, और हम डेली ही ऐसी आपके लिए वीडियो लाते रहेंगे। धन्यवाद।